कफ, कोल्ड, छींके, गले में खराश, दर्द हो रही है तो 1 चम्मच काली मिर्च के दाने लें। कुछ दाने लौंग के लेंगे। इन्हें तब तक भूनना है जब तक लौंग वाइट ना हो जाए। इन्हें ठंडा करके कूट के पीस के पाउडर बना लेना है। इसमें सौंठ का पाउडर मिक्स करेंगे, थोड़ा सा अदरक का पाउडर। अब पिंच ऑफ लेना है, चुटकी भर लेना है। थोड़ा सा इसमें शहद मिक्स करेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। दिन में 1 बार ले, खांसी में बहुत आराम मिलेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।